बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी अस्सलामुअलैकुम वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड ऑफ शादीज व्लॉग कैसे हैं जी आप सब आई होप यू ऑल आर फाइन ग्रेट मज़े में होंगे सो so, आज का दिन स्टार्ट हो चुका था जी आज थोड़ा सा एनर्जी लेवल जो है वो बूस्ट हो चुका है क्योंकि आज रिसेप्शन था लास्ट जो फंक्शन है वो सो so, उसके लिए जो तैयारी श्यारी थी वो मैंने स्टार्ट कर दी थी यहाँ पे मैं आप लोगों को अपना ना हेयर स्टाइल चेक करवा रही थी बटरफ्लाई जो होता है ना जूड़ा ये मैंने बनवाया था और यहाँ पे जी मैं आपको अपना आउटफिट दिखा रही हूँ ये था जी मेरा आउटफिट ऑफ द डे तो ये मैंने अपना जो आउटफिट आउटफिट था जी वो वेयर कर लिया था मेकअप शेकअप जो था वो डन हो गया था वो भी मैं दिखा नहीं सकती थी आप लोगों को बस मैंने कहा चलिए जल्दी जल्दी से ना मैं आपको ड्रेस दिखा दूँ अपना तो ये साथ में जी मेरी जेठानी तो उसका मैंने आपको ड्रेस दिखाया उसके साथ में उसने शूज जो पहने थे वो मैं जो ना बिल्कुल सिंपल जो शूज़ है ना उसकी तरफ जाना चाह रही थी स्लीपर्स टाइप पे तो मेरे पास यही अवेलेबल थे इस टाइम तो मैंने यही वेयर कर लिए क्योंकि एडी वाली जूदी पहनने का हील वाली पहनने का मेरा कोई एसच मूड नहीं था और मुझे अच्छी भी नहीं लग रही थी ना चला नहीं जाता मुझसे तो फिर जो उसके बाद ये तैयारी श्यारी की है गाड़ी में बैठे हैं तो बाकी का व्लॉक फिर कंटिन्यू किया क्योंकि रिसेप्शन पे जाते जाते भी हमें तीन बज चुके थे रस्ते में तकरीबन पौने तीन बजे हम लोग घर से निकले थे घर से निकलने के बाद जी फिर गाड़ी में भी आप मैक्सिमम ना आधे घंटे का सफ़र था जो कि हमने किया तो उसके बाद जी फिर हम लोग वेन्यू पे पहुंचे वेन्यू पे पहुंचने के बाद अभी आपको पता है कि एंट्री शेंट्री जो होनी होती है उस पर भी बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है तो फिर जी हमें तो बस ये खाने से मतलब होता है रिसेप्शन पे तो बस ये होता है कि खाना शाना खाएं और अपने घर वापस चलें तो ये थोड़ी सी ए, मैंने रस्ते में जो जाते हुए थोड़े बहुत क्लिप ली है वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिए तो अभी आप लोग जाएँ जल्दी से जाएँ चैनल को सब्सक्राइब कर दें वीडियो को लाइक कर दें शेयर कर दें कमेंट लाजमी करना है आप लोगों ने और इंस्टाग्राम पर मुझे ज़रूर फॉलो करें और यहाँ पे जी फिर हम लोग जो अपना मैरिज हॉल था यहाँ पे पहुँच चुके थे तो यहाँ पे ये मिठाई वगैरह लेके गए थे ये मेहमान उनको दी जिनके घर हम रिसेप्शन पे गए थे ये थोड़ा सा मैं आपको वेन्यू दिखा रही हूँ माशाल्लाह से एक काफ़ी अच्छा था बारात की नस्बत बारात का जो हॉल था वो तो थोड़ा सिंपल ही था यहाँ पे मुझे बच्ची इतनी अच्छी लग रही थी ना ये पूरी वीडियो में म्यूजिक इतना लाउड था कि ना मुझे वॉइस ओवर करना पड़ा व्लॉग पूरे व्लॉग में क्योंकि बहुत वही म्यूजिक चल रहा था ना डीजे बहुत ज्यादा तेज थे तो ये बच्ची जब तक डीजे चलता रहा ना यकीन माने इतना वो डांस कर रही थी ना और सबका ध्यान इस बच्चे की तरफ था होता है बच्चे लेडीज को देख के या किसी और को देखे शर्मा जाते हैं या फिर नहीं करते नहीं बच्ची तो माशाल्लाह से बैठ ही नहीं रही थी तो फिर जी वेट किया वहाँ पे ब्राइड ग्रूम की एंट्री का क्योंकि रिसेप्शन पे ही उनका थोड़ा सा होता है टाइम कि वो लोग एंट्री शेंट्री कर लें अदरवाइज तो नहीं होता ज़्यादा तो यहाँ पे फिर हम लोग तो बैठे हुए थे जी बेबी को लेके स्ट्रॉलर में क्योंकि हम कल बारात में इतना थक गए थे ना हील वाले तो सैंडल्स पहन पहन के कि अब तो चला भी नहीं जा रहा था बस बैठ के सारा जो फंक्शन था ना वो अटेंड किया है तो साथ बने रहिए साथ साथ आपको हर चीज़ जो है वो आपको इस ब्लॉग के अंदर मिलेगी और बहुत सारी दुआएं भी आप लोग ब्लॉग में जिनका जिनकी शादी है उनको बहुत सारी दुआएं भी दिया करें उन बच्चों को भी दुआएं दें जो कि माशाल्लाह सामने आपके हैं और बड़े क्यूट से लग रहे हैं और ये देखें फिर मेरा फिर जब कैमरा ऑन हुआ है ना तो माशाल्लाह से बच्ची सामने थी और फिर उसका वही काम कि वो बस डांस कर रही है डांस नहीं उसने रोका अपना तो फिर जी उसके बाद जो दुल्हा दुल्हन की एंट्री होने लगी थी जी स्टार्ट तो मैंने कहा चलिए आप लोगों के साथ भी शेयर कर देते हैं जिनकी एंट्री कैसी हुई म्यूज़िक थोड़ा लाउड था और आगे मैंने ना स्पीड थोड़ी सी तेज़ कर दी क्योंकि व्लॉग फिर थोड़ा ज़्यादा लंबा हो जाता है ना तो आ, फिर दिल नहीं करता देखने को ना बंदा बोर भी हो जाता है देखने वाले भी बोर हो जाते हैं कि इतना लम्बा व्लॉग हालांकि आई थिंक ना व्लॉग थोड़ा लंबा होना तो अच्छा लगता है तो फिर मैंने ना थोड़ी सी वीडियो की जो स्पीड्स थी वो थोड़ी सी तेज़ कर दी मैंने कहा कि चलें आप लोग भी ऐसे देखिए अभी मैं साथ साथ आपको म्यूज़िक लगा देती हूँ ताकि आप लोगों के लिए भी आसानी हो जाए आपको मुझे भी ज़्यादा सुनना ना पड़े कि ताकि कि मैं भी नॉन स्टॉप बोल रही हूँ तो फिर कोई बात भी नहीं सहन में आती कि क्या बात करूँ बस ये है कि ये मोमेंट बहुत अच्छा लग रहा होता है और हमने भी खूब इंजॉय किया इस मोमेंट को आप लोग भी खूब इंजॉय करें मेरी वीडियोज़ देख के तो दुआई भी माशाल्लाह से आपने बहुत ज़्यादा देनी है ग्रूम्स को और वाइट को ठीक है तो दुआ में आप लोगों ने स्पेशली याद रखना है जी एंट्री हो गई थी तो फिर वो भी दुल्हन को जी वेलकम किया उन्होंने स्टेज पे तो बस ये सिंपल सी एंट्री की थी आई थिंक मुझे लग रहा था कि थोड़ी सी डिसेंट और वाली होगी एंट्री बट ये भी अच्छी थी और अच्छा मजा आया था इनकी एंट्री देखने का और अच्छी लग रही थी बस यही है उसके बाद जी फिर खाना छाना खुल गया <coughs> क्योंकि आपको पता है के जो बेचारे सुबह से आके बैठे होते हैं ना रिसेप्शन के इंतजार में उनकी तो बैंड भजी की होती है हम तो तकरीबन तो लेट ही निकले हैं तीन साढ़े तीन बजे के करीब घर से निकले

जो जो उनको चीज़ें मिली हैं अभी जो बाकी का मेन सामान है वो ऊपर था उनके शायद किसी रूम में वो कह रहे थे ऊपर पड़ा हुआ है तो कह रहे थे अगर देखने तो वो भी देख ले मैंने कहा कि नहीं जी हम इसी से गुजारा कर लेते हैं तो इसी इंस्टॉल था ये माशाल्लाह से कमरे की पूरी लुक है और बड़ा प्यारा लग रहा था माशाल्लाह से रूम अल्लाह पाक सही नसीब अच्छे रहे अल्लाह पाक बहुत सारी खुशियाँ दे जी इनकी न्यू लाइफ में आप लोगों ने भी मेरे साथ साथ दुआ करनी है और जो मैंने दुआ की है उसमें आमीन आप लोगों ने लाजमी बोलना है <coughs> तो फिर जी यही फिर अपना किया जी सफ़र स्टार्ट बस गले में जो खराश हो रही है ना बस एक तो मौसम और ऊपर से शादियाँ इसकी वजह से ना गला बस यही चल रहा है सो वही बहुत ज़रूरी था मैंने कहा कि चलें ब्लाग अपलोड करना था तो ये भी हो जाए तो फिर जी काम ख़त्म करते हैं क्योंकि मोबाइल की भी बस हुई पड़ी थी इतना कोई यकीन मान इतना को डाटा हो चुका था ना कि अभी बस यही दिल कर रहा था कि जल्दी से ना डिलीट करूं सारा कुछ व्लॉग अपलोड कर दूं पिक्चर वगैरह जो होती है ना अभी जो है आईफोन का यही इशूज़ होता है ना कि स्पेस बहुत ज़्यादा कम होती है तो फिर मेरा ये होता है कि जल्दी जल्दी से ना हर चीज़ इसमें से डिलीट कर दूँ फिर जी घर आए हैं अपने जो नॉर्मल कपड़े होते हैं ना घर में पहनने वाले जल्दी से फैंसी उतारे हैं ये पहने हालांकि इतना फैंसी नहीं था मेरा सूट आपने वीडियो के स्टार्ट में देखा ज्यादा फैंसी भी नहीं है बट ये था कि बस उतारना था मैंने इसको ना जल्द अज जल्द तो वो उतारा है जी अपनी आए हैं जी सिंपल से ड्रेस में वही कुर्ता शलवार में आए हैं तो थोड़ा सा सुकून मिला है फिर जी मेन जो काम होता है ना वो होता है जी मेकअप रिमूव करना मैंने जैसी हेयर स्टाइल खोला है मेरे बालों का कुछ ये हाल था यकीन माने कोई सुकून मिला है पिंस उतार के तो बड़ा Literally बड़ा सुकून मिला था यहाँ पे ना मेन उतार कर बालों का ऐसे कबाड़ा हुआ पड़ा था जैसे ना चिड़ियों का घोंसला बना हुआ है तो उसके बाद जी फिर मेकअप वगैरह रिमूव किया मेकअप रिमूव मैंने किया जी बेबी वाइप्स के साथ आज मुंह नहीं मैंने धोया मैंने कहा चलिए आज इसके साथ ही रिमूव कर लेते हैं वैसे तो मैं मुंह फेस वॉश कर लेती हूँ तो ये था जी आज का लोग आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लग गया तो डू लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल एंड आल्सो डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन टिल देन टेक केयर अल्लाह हाफिज़ तो यहाँ बन जाए थोड़ी सी ब्राइड और ग्रोम की पिक्चर्स